हेलो फ्रेंड्स, आज मैं अदौरी और आलू की सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ, जो कि अदौरी मेरी खुद की बनाई हुई है। मेरी मम्मी ने बनाई है, होममेड है। और मुझे ये सब्ज़ी पहले छोटे में बहुत पसंद नहीं था, बट अब मुझे अच्छा लगता है, मेरी मम्मी की वज़ह से। क्योंकि मम्मी ज़बरदस्ती क्या करती थी, चावल में छुपा कर मुझे खिलाती थी। बट अब तो मुझे खुद अच्छा लगता है। बचपन की कुछ यादें आपके साथ शेयर करने के लिए कुछ सोचा था मैंने, और मैंने यही शेयर किया है आपके साथ। अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड कमेंट कीजिए कुछ नए वीडियो के लिए। जैसे चाँद को